मैं आलू और सोयाबीन का कुछ बन जाएगा क्या? बन जाएगा, सोयाबीन पॉपकॉर्न बनाती हूँ। बना दो। तू देख तो अज भी दिल पर गुड़िए तीर जाइक जल जावे। कर दे बिन पिए शराबी चेहरा तेरा गुलाबी, कोई क्यों ना यमला बन जावे जो इतनी हो बेताबी। हेलो हेलो दिल दिल से कनेक्ट करना बहुत येलो बढ़िया।